एक साबिका शौहर और साबिका बीवी ट्रेन में अचानक एक दूसरे से टकरा गए। वो पहले से बैठी हुई थी। जब वो अंदर दाखिल हुआ, दोनों में से किसी ने भी एक दूसरे से बचने की कोशिश नहीं की। अब वो बच्चे नहीं थे और उनकी अलहदगी भी खामोशी से हुई थी, बगैर किसी ड्रामा या स्कैंडल के। इन्होंने एक दूसरे को तेजी से परखती हुई नजर से देखा, हल्का सा मुस्कुराए भी। माजी तो कब का बीत चुका था। जो हुआ सो हुआ। आखिरकार वो अपनी जिंदगी के 2 साल एक साथ गुजार चुके थे। ऐसा लगा कि वो अब भी अच्छी लग रही थी। वक्त ने अपने निशान जरूर छोड़े थे, मगर वो अब भी उसे वकार से चलती थी, हमेशा की तरह साफ सुथरी और नफासत से लिबास पहने हुए। इधर वो देख रही थी कि इसके बाल पहले से कम हो गए थे और गंजपन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा था। चेहरा ज्यादा नहीं बदला था, शायद सिर्फ आंखों में एक थकी हुई सी संजीदगी आ गई थी। कैसी हो? इसने पूछा। ठीक हूँ, वो बोली, हमेशा वाला जवाब। वो खुद को रोक ना सका। किसी से मिल रही हो? इसने बताया कि नहीं। इसने 3 साल पहले दूसरी शादी कर ली थी। इसका शौहर बहुत डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी था, संजीदा आदमी, जिम्मेदार, हमेशा मसरूफ। वो अब घरेलू खातून थी। घर साफ रखती, खाना बनाती। इन्होंने वो छोटा सा अपार्टमेंट भी बेच दिया था जिसमें वो दोनों रहते थे, और वो अपने नए शौहर के साथ देहात में एक छोटा सा समर हाउस खरीद लिया था, हफ्तों के आखिर में फरार की जगह। बात मुकम्मल करके वो शाइस्तगी से मुस्कुराई। अब तुम सुनाओ। इसने कहा कि इसने भी दोबारा शादी कर ली। इसकी बीवी की एक ग्रोसरी स्टोर चलाती है। हर रोज इतना खाना ले आती है कि खाया भी ना जाए। वो बरसों से किसी सुपरमार्केट में कदम नहीं रख सका। वो सख्त मगर मेहरबान थी, अक्सर थकी हुई। इन्होंने छुट्टियों का घर नहीं खरीदा। बहुत झंझट, बहुत काम, सफर करना आसान था। हर गर्मियों में एक नया मुल्क। चंद लम्हों की खामोशी छा गई। फिर वो आहिस्तगी से बोली, तुम्हारी माँ कितनी अच्छी औरत थी, कैसी है? इसने नजरें झुका ली। 2 साल पहले इंतकाल हो गया। वो हौले से आह भरी। इसने भी बातों का बहाव टूट गया। हमारी अलहदगी के बाद तुमने कैसा गुजारा? वो अचानक से पूछ बैठा। कभी पछताए? वो हल्के से हंसी, सर जरा पीछे झटका। इसे अपना अपार्टमेंट बेचना पड़ा था, कर्ज उतार सके। अब वो इसे छोटे से कमरे में रहता था। एक आदमी के लिए बस इतना काफी। वो किसी और के साथ रह नहीं सकता था। कुछ लोग एक बार बंद हो जाए तो फिर कभी नहीं खुलते। इसका दिल भी बंद हो गया था और इसके अंदर वो अब भी रहती थी। इसकी पहली और आखिरी। वो बैठा सोच रहा था, मैंने झूठ क्यों बोला? शायद अना की वजह से, शायद इसलिए कि इस उम्र में तन्हा होना शर्मिंदगी जैसा लगता है। वो भी अपने फ्लैट में वापस आई और दरवाजे पर एक संजीदा शक्ल वाली बिल्ली का इस्तेमाल कर रही थी। इसने इसका नाम जज रखा था। उदास मुस्कुराई। मैंने भी झूठ बोला। क्यों बोला? इंसानी फितरत में ही कुछ ऐसा है जो हमें नकाब ओढ़ने पर मजबूर करता है। दिखावा क्या? सब ठीक है। वो चीज अना, खौफ, आदत, नादीदा दीवारें खड़ी करती हैं। ऐसी दीवारें जो हमें वक्त पीछे मोड़ने या वो ठीक करने से रोकती हैं जो कभी हमने तोड़ा था। वो एक बेडरूम वाले फ्लैट में अकेली रहती थी। वो एक किराए के कमरे में 2 तन्हा रूम है। फर्क सिर्फ इतना था, इसके पास जज नामी बिल्ली थी और इसके पास कोई भी नहीं। हम अपनी जिंदगी में बहुत जल्दी फैसले कर लेते हैं अलहदा होने के लिए। आजकल ये बात आम हो गई है, पर ऐसा नहीं करना चाहिए। पहले हमें सोच लेना चाहिए। दोबारा जिंदगी तन्हा और अकेले गुजारने से बहुत बेहतर है कि एक दफा हम अच्छी तरीके से सोच लें। आपकी क्या राय है? मुझे कमेंट्स में जरूर बताइए।